नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश आर्य एक विचार के तहत आज लेकर आया हूं एक होम रेमेडीज घरेलू नुस्खा जो आपकी रसोई में तैयार होगा। और ये नुस्खा है खांसी के लिए। अब सर्दी का मौसम है, कोरोना काल भी चल रहा है, आपके गले में बहुत ज्यादा खराश हो रही है, आपको खांसी की शिकायत है जो कई सारी दवाइयां लेने के बावजूद भी ठीक नहीं हो रही है, तो ये छोटा सा नुस्खा आप अपनी रसोई में बना सकते हैं। बस 2 मिनट का वीडियो है, देखते रहिएगा। इस नुस्खों को लेने के बाद आपकी खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। और ये लगातार 2 से 3 दिन आपको लेना है, दिन में 3 से 4 बार आपको लेना है, थोड़ा थोड़ा सा। आइए बताते हैं कि ये होम रेमेडीज हम कैसे तैयार करें। आइए दोस्तों सीखते हैं खांसी की गुणकारी होम रेमेडीज कैसे तैयार करें। ये हमने लिया काला नमक, सेंधा नमक भी ले सकते हैं। हाँ, जो नॉर्मल नमक बाजार में आता है वो नहीं लेना है, या तो आप सेंधा नमक लीजिए या फिर आप काला नमक लीजिए। मैं काला नमक ले रहा हूं। और ये पिसी हुई हल्दी। अब ये हमने आग जला ली, इसके ऊपर हमने तवे को रख दिया। और कोशिश करें कि तवा आपका लोहे का तवा हो, तवा आपका एल्यूमिनियम का ना हो। अब इस तवे पे हम 1 चम्मच डाल देते हैं काला नमक और 1 चम्मच हम डाल देते हैं हल्दी। 2 चम्मच भी आप डाल सकते हैं काला नमक, 2 चम्मच हल्दी आप डाल सकते हैं। और तवा आप ज्यादा तेज नहीं करिएगा, बहुत हल्का करिएगा। और इसे आप अच्छे से यहाँ पे भून लीजिएगा, मिक्स कर लीजिएगा, भून लीजिएगा। ध्यान रहे यह जले नहीं। इसका कलर आप देखिए धीरे धीरे चेंज हो जाएगा। पीला, बिल्कुल पीला था, हल्का भूरा रंग इसका भी हो जाएगा। देखिए भाप भी उठ रही है, आप देख रहे होंगे। और ये आप अच्छे से इसका मिश्रण कर लीजिए, इसका मिक्स कर लीजिए अच्छे से। और इसको करने के बाद में, और ज्यादा नहीं लेना है, थोड़ी थोड़ी मात्रा में आप इसको एकदम से नहीं खाना है, चाटना है। उंगली से जीभ पे थोड़ा थोड़ा सा रख रख के थोड़ा थोड़ा सा टेस्ट लेके चाटना है। जैसे आप टॉफी चूसते हैं, जिस तरह से आप टॉफी चूसते हैं, बिल्कुल उसी तरह से आपको इसको लेना है। ये 1 मिनट लगा है, ये हमारा तैयार हो गया। देखिए हल्दी का रंग ऐसा है और इसका रंग ऐसा हो गया है, हल्का भूरा रंग। जैसे इसका हो जाए, अच्छे से मिक्स इसको कर लीजिए। और ये ऐसी औषधि है दोस्तों, आपको किसी भी तरह की खांसी है, कितनी भी तेज खांसी है, एकदम लो लेते ही 2 सेकंड में एकदम आपकी खांसी बिल्कुल रुक जाती है। हाँ, आपको रेगुलर लेना होता है ये 2 से 3 दिन। 2 से 3 दिन से में आपको 1 महीना 2 महीना पुरानी भी खांसी होगी ना, 2 से 3 दिन में वो बिल्कुल ही खत्म कर देगा। इसी तरह के बहुत सारी घरेलू नुस्खे एवं औषधियों के लिए आप मेरी वेबसाइट www.ekvichar.in पर विजिट कीजिए और वहां पर घरेलू औषधि एवं घरेलू नुस्खे आपको मिलेंगे जिनका आप फायदा उठा सकते हैं। और ये तैयार हो गया है आपका नुस्खा। टेस्टी लगता है बहुत, इसका टेस्ट बिल्कुल चूर्ण के जैसा आएगा। और इसके साथ साथ अब अगर आप चाहें तो बच्चे वैसे ही खाएंगे इसको। अगर थोड़ा शहद मिला के भी खाना चाहे ना, तब भी ये बहुत और ज्यादा अच्छा काम करता है। खांसी की दवाइयां बच्चा लेना पसंद नहीं करते, लेकिन इसको खाएंगे, बहुत प्यार से खाएंगे, बहुत चाव के साथ में खाएंगे, बहुत टेस्टी लगता है ये। और हाँ, ज्यादा नहीं लेना है दोस्तों। देखिए ये बन गया, हमारा तैयार हो गया। अब मैं गैस बंद कर देता हूं। अब इसको इसमें बर्तन में निकाल लीजिए। और दोस्तों ये ज्यादा नहीं लेना है, मात्र
एक बार की खुराक जो है वो इतनी खुराक है, ये देख लीजिए। यानी चलिए अगला निकाल के दिखा देता हूँ। एक बार के में आपको केवल इतना सा लेना है, ज्यादा नहीं लेना है। ये देख लीजिए, आपकी चम्मच खाली है, मैं डंडी से दिखा देता हूँ। केवल इतना, एक बार में केवल इतना लेना है, इससे ज्यादा नहीं लेना है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा नुस्खा तैयार है। इसका प्रयोग करें आप सर्दी में, गर्मी में, कभी भी, जब भी आपको खांसी हो रही है तो खांसी के लिए बहुत गुणकारी दवा है। आपको जरूरत नहीं है कोई इंग्लिश दवाई खाने की, किसी तरह की कोई दवाई मत खाइए, केवल इसका इस्तेमाल कीजिए। ठीक है दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं किसी नए विचार के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।